कबूतर और मुर्गी दोनों एक ही झोपड़ी में रहते थे। मुर्गी अंडे नहीं देती थी, इसलिए वह हमेशा दुखी रहती थी। लेकिन एक दिन अचानक मुर्गी ने बहुत सारे अंडे दिए। हालांकि उसी दिन उसकी तबीयत बहुत खराब हो गई और वह बेचारी मुर्गी मर गई। अब कबूतर ने मुर्गी के अंडों का ध्यान रखा। वह अंडों पर बैठी और कुछ दिनों बाद उनमें से छोटे छोटे चूजे निकले। कबूतर ने उन चूजों को बहुत प्यार दिया और उनकी देखभाल करने लगी। एक दिन कबूतर उन चूजों को नदी के किनारे लेकर गई। तभी अचानक एक चील आई और एक चूजे को उठाकर ले जाने लगी। बेचारी कबूतर रोने लगी, लेकिन फिर उसने हिम्मत जुटाई और चील से लड़ाई की। आखिरकार उसने चील को हरा दिया और अपने चूजे को बचा लिया। लेकिन फिर भी कबूतर उदास रही, क्योंकि अभी तक किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।